आखिर एरोप्लेन में फीमेल स्टाफ ही क्यों होती हैं? दरअसल दोस्तों, सबसे पहले आपको यह बता दूं कि प्लेन एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए फ्यूल का इस्तेमाल करता है। अब हवाई जहाज को ट्रैवल करने में कितना फ्यूल लगेगा वह सीधे तौर पर एरोप्लेन के वजन ऊपर निर्भर करता है। यानी कि जितना ज्यादा हवाई जहाज का वजन होगा उतना ही फ्यूल लगेगा, जिससे कि एयरलाइंस कंपनियों का खर्चा बढ़ेगा। प्लेन में एयर होस्टेस के तौर पर लेडीज को स्टाफ को इसलिए रखा जाता है जिससे कि फ्यूल की बचत हो सके। हम सबको पता है कि पुरुषों की तुलना में महिलाओं का वजन अक्सर 30 से 35 केजी कम होता है। इसलिए हवाई जहाज में फीमेल स्टाफ होती हैं ताकि फ्यूल का इस्तेमाल कम हो, और ऐसा करके एयरलाइन कंपनियां हर साल लगभग 5 से 6 करोड़ रुपए तक बचा लेती हैं।